वेलकम बच्चों टू आवर इंग्लिश क्लास। और आज हम क्या करने वाले हैं? व्हाट आर वी गोइंग टू डू टुडे? वी आर गोइंग टू रिवाइज द vowels and its sounds. All right. So do we know what are vowels? Could we think about that कि vowels क्या होते हैं? क्या हमें पता है? Yes. Vowels are those alphabets whose sounds come directly through the vocal tract without using our tongues and lips. यानी कि वॉवेल्स अल्फाबेट्स के वो साउंड्स होते हैं, वो अल्फाबेट्स होते हैं जिनका साउंड सीधे हमारे गले से आता है और हमें उसके लिए अपनी टंग यानी कि अपनी जीभ और हमारे लिप्स यानी कि हमारे होंठ जब वो हम बोलते हैं तो यूज नहीं होते हैं। चलिए हम देखते हैं ऐसा कैसे है। इंग्लिश लैंग्वेज में 5 वॉवेल्स होते हैं। 5। There are 5 vowels in English. Now what we have to do? We have to write these vowels in our notebooks. हमें ये vowels अपनी notebooks में लिखने हैं। A, E, I, O, U। जब आप ये बोल रहे होगे तो आपको समझ में आया होगा कि जब हम A, E, I, O, U बोलते हैं तो सीधे आपके गले से आवाज आती है, यानी कि आपको ना आपके लिप्स यूज होते हैं ना आपकी टंग यूज होती है, सीधे आपके गले से आवाज आती है जब भी हम ए, ई, आई, ओ, यू बोलते हैं। तो आपको ये वॉवल्स अपनी नोटबुक में लिखने हैं। उसके बाद व्हाट आर वी गोइंग टू डू? वी आर गोइंग टू लर्न दी साउंड्स ऑफ वॉवल्स। हम इन वॉवल्स के साउंड्स पढ़ने वाले हैं आज। नाउ हाउ आर वी गोइंग टू डू दैट? सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये सॉन्ग सुनेंगे, इसमें हमें वॉवल्स के साउंड्स बताए गए हैं। हम इसको सुनेंगे, हम इसको ध्यान से सुनेंगे, ठीक है? अभी कुछ लिखना नहीं है, अभी सिर्फ सुनना है हमें। एक सेकेंड, दीदी वो चला रही है। I can say I'm E, I'm E, met, vet, pet and wet. I can say E, E, E. I'm pig, pig, wig and pig. Come on everyone, let's give the vowel family a big hand. I can say I-O, hop, hop, bop and stop. I'm you, I can say I'm you, fun, run, sun and bun. We are vowels, A-E-I-O-U. Yeah! We are vowels, A-E-I-O-U. Yeah! थैंक यू। सो दिस वाज अबाउट आवर वॉवल फैमिली। ये हमारे वॉवल फैमिली के साउंड्स थे। अब जल्दी से आपको दीदी एक बार रिवाइज कराएगी और आपको दीदी के साथ साथ रिवाइज करना है, ठीक है? तो हम जब पढ़ते हैं ए का साउंड होता है ए, ई का साउंड होता है ए, आई का साउंड होता है ई, ओ का साउंड होता है ओ, यू का साउंड होता है आ। और अब हम क्या करने वाले हैं? नाउ वी आर गोइंग टू राइट दीज वर्ड्स ऑन आवर नोटबुक्स। हम ये सब कुछ अपनी नोटबुक में लिखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लिखोगी ए वॉवल लिखोगी और ये उसके वर्ड्स हैं पैट, हैट, मैट और कैट। आप इनको बोलकर देखो। पैट, पैट मतलब होता है सहलाना। जैसे इसमें एक डॉगी की फोटो बनी है ना, तो इसका मतलब होता है पैट। हैट, हैट
आपको ए साउंड समझ में आ रहा है ना, हैट, हैट, इसका मतलब होता है टोपी। फिर हमारे पास मैट, म एट, मैट, म एट, मैट। मैट का मतलब होता है दरी या चादर। उसके बाद हमारे पास है कैट, क एट, कैट, क एट, कैट। कैट का मतलब होता है बिल्ली। तो हमें ये अपनी नोटबुक में लिखना है, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट है ई, और ई का साउंड होता है ए। तो हम ये वर्ड्स देखेंगे, मेट, वेट, पेट, वेट। सबसे पहले हम देखेंगे मेट। मेट का क्या मतलब होता है, मिलना। तो ये दोनों मिल रहे हैं, तो ये होगा म एट, मेट। फिर आप देखोगे वेट। वेट का मतलब होता है जानवरों का डॉक्टर। तो ये एक वेट है, तो हम इसको कैसे रीड करेंगे, व एट, वेट। फिर ये एक पेट है, पेट मतलब पालतू जानवर। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे, प एट, पेट। और लास्ट में है वेट। वेट का मतलब होता है गीला होना। यहाँ कपड़ा सूख रहा है ना, आपको दिख रहा है, द क्लोथ इज डाइंग। तो आपको इसको लर्न करना है, व एट, वेट। ये आप अपनी नोटबुक में लिखोगे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट वॉवेल है, नाउ वी हैव द नेक्स्ट वॉवेल आई। और आई का क्या साउंड होता है, ई। तो इसके वर्ड से हमारे पास फिग, विग, बिग और पिग। तो हम सबसे पहले देखते हैं फिग, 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 फिग। फिग का मतलब होता है अंजीर। ये एक तरीके का ड्राई फ्रूट है जो हम खाते हैं। उसके बाद है विग, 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 विग। विग का मतलब होता है नकली बाल। उसके बाद है बिग। बिग का मतलब होता है बड़ा, बिग, इसलिए यहाँ पे हाथी बना है क्योंकि हाथी बहुत बड़ा होता है ना। उसके बाद है पिग, पिग, पिग। और हम सबको पता है पिग क्या होता है, तो हम अपनी नोटबुक में लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास फोर्थ वॉवेल है, नाउ वी हैव द फोर्थ वॉवेल ओ। और ओ के वर्ड से हमारे पास स्टॉप, बॉब, हॉप और पॉप। आप इसको ओ का साउंड देखो ना, उसमें ओ का साउंड आ रहा है। स्टॉप, बॉब, हॉप, पॉप। तो हम इसमें पहले ये देखेंगे, स्टॉप का मतलब होता है रुकना, स्टॉप, स्टॉप। बॉब, बॉब इस लड़के का नाम है, तो हम पढ़ेंगे इसे बॉब, बॉब। उसके बाद है हॉप। हॉप मतलब होता है कूदना, और ये रैबिट कूद रहा है यानी उछल रहा है, तो इसको हम पढ़ेंगे हॉप, हॉप। और ये है लास्ट पॉप, पॉप, पॉप। तो आपको इसमें ओ का साउंड दिखा ना, ओ का साउंड होता है ओ। नाउ वी हैव द फिफ्थ वॉवेल यू, जिसका साउंड होता है अ। तो ये हमारे वर्ड्स हैं बन, सन, रन एंड फन। दीज आर वर्ड्स। और हम इसका साउंड देखेंगे, तो बन का मतलब होता है जो भी आपके पास बन होते हैं, ठीक है। जैसे हम पाव भाजी खाते हैं ना, तो जो हमारे पास पाव होते हैं उनको बन बोलते हैं। तो इसका साउंड क्या होगा, ब अ न, बन। तो आ का साउंड आया ना बीच में। फिर है सन, स अ न, सन, स अ न, सन। सन का मतलब होता है सूरज। नाउ वी हैव रन, र अ न, रन, र अ न, रन। रन का मतलब होता है भागना। एंड द लास्ट वी हैव फन, फ अ न, फन, फ अ न, फन। फन का मतलब होता है मजे करना। तो आपको इसमें जोकर की फोटो दिख रही है ना, दैट इज हाउ वी रिमेम्बर थिंग्स। और आप ही अपनी नोटबुक पे लिखोगे। नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज, ये दीदी ने अभी आपको साउंड्स पढ़ाए, दीदी ने उसके वर्ड्स बताए। नाउ यू हैव टू रिकॉर्ड द ऑडियो ऑफ साउंड्स along with the words and send to दीदी। मतलब कि हम क्या करेंगे, हम पहले ए के वर्ड्स पढ़ेंगे, पहले हम ए का साउंड बताएंगे, यानी कि ए का साउंड है ए,
और ए के हमने क्या क्या वर्ड्स पढ़े? पैट, मैट, बैट, कैट। हमने जो जो भी वर्ड्स पढ़े ना, आज हमने जो वर्ड्स पढ़े हैं, हम उनको बोलकर दीदी को भेजेंगे। ऐसे ही हमें ए, ई, आई, ओ, यू इन सारे अल्फाबेट्स के लिए करना है और ये ऑडियो हमें दीदी को भेजना है। लेट्स रिकैप। आज हमने क्या क्या किया? टुडे फर्स्ट वी लर्नड अबाउट वॉवेल्स, कि वॉवेल्स क्या होते हैं। वॉवेल्स ऐसे अल्फाबेट्स होते हैं जिनका साउंड डायरेक्टली हमारे वोकल ट्रैक्ट यानी कि हमारे गले से आता है, दैट डोंट मेक यूज ऑफ टंग और लिप्स। उसके बाद हमने 5 वॉवेल्स पढ़े आज, ए, ई, आई, ओ, यू। हमने 5 वॉवेल्स पढ़े, हमने इनका साउंड पढ़ा, ए, ई, ओ, आ। फिर हमने इनके वर्ड्स पढ़े और अब हमें उसकी ऑडियो बनाकर दीदी को भेजनी है। थैंक यू।